अक्सर गोट फार्मिंग में हमारे भाई ये सवाल करते हैं कि हमारी बकरियां या बकरे पानी बहुत कम पीते हैं। पानी की जो है हम उसके आगे रखते भी हैं साफ़ सुथरा पानी, लेकिन फिर भी बकरियां पानी प्रॉपर पीती नहीं हैं। ख़ासतौर पर अभी तो गर्मी है, तो गर्मी में भी बहुत मसला पेश आता है, और सर्दियों में तो बहुत ज़्यादा ही आता है, क्योंकि सर्दियों में वैसे ही पानी का जो इस्तेमाल कम हो जाता है। तो आज इसी पे सारी बात होगी कि कैसे हम बकरियों को पानी ज़्यादा पिला सकते हैं, और पानी अगर बकरियां कम पीती हैं या बकरे कम पीते हैं तो उनके नुकसानात क्या क्या हो सकते हैं।